ऊँट अपने पेट मुंह से बाहर निकल देता है। और कई लोगों को ये गलतफहमी है कि ऊँट इसने अपना खाना स्टोर करता है, जो कि पूरी तरह सच नहीं है, क्योंकि ऊँट अपने खाना शरीर में स्टोर करते हैं लेकिन पेट में नहीं। दरअसल ऊँट अपने शरीर में खाने के फैट का फॉर्म में स्टोर करती है और ये फैट स्टोर होता है इसका कुबर में। लेकिन ये है हैमस्टर, जो कि अपने शरीर का वजन का 20% भोजन अपने गाल के अंदर छुपा लेते हैं। ये प्यारा सा दिखने वाला हैमस्टर लगभग हर तरह से फूड खा सकता है, क्योंकि ये उंगली वारस होते हैं और उन्हें खाने के दौरान इसने कभी नहीं बोलता है कि जमा करना है। लेकिन मुंह में इतना खाना जमा करने के बाद भी इसका मुंह फाटता क्यों नहीं? असल में इसका फेस की मसल इतना फ्लेक्सिबल होती है कि खाना रखने के दौरान गुब्बारा जैसे फूल तो जाते हैं लेकिन फाटता नहीं, जिस कारण ये अपने वजन का 20% खाना मुंह में आसानी से छुपा लेते हैं।